अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, कैसे हैं आप? उम्मीद करता हूँ सब खैरियत से होंगे। यूट्यूब चैनल पे आपको खुशामदीद कहते हैं। आज आपके साथ एक नई वीडियो में हाज़िर हुए हैं। आज का हमारा जो नया टॉपिक है, आज हम आपको बताएंगे कि जो 70 सीसी मोटर बाइक होता है, बेशक वो होंडा 70 हो या चाइना की कोई भी बाइक हो, उसके अंदर इंजन की जो टक टक की आवाज़ है, वो कौन कौन सी चीज़ें ख़राब हो सकती हैं जिनकी वजह से आपका मोटर बाइक के अंदर आवाज़ें आना शुरू हो जाती हैं। जिस तरह के आप टाइमिंग चेन भी चेंज कराते हैं, पिस्टन भी नया डलवा लेते हैं, प्रोटेक्टिंग राड या वेट का काम भी कराते हैं आप, तब भी आवाज़ दूर नहीं होती मोटर बाइक की। उसके अंदर ऐसे कौन से पुर्जे होते हैं, उनके अंदर ऐसी कौन सी चीज़ होती है जिसकी वजह से आपका मोटर बाइक ज़्यादा आवाज़ इंजन के अंदर शोर करता है, वो आज इंशाल्लाह आपको बड़ी डिटेल और ब्रीफिंग के साथ बताएंगे कि उसके अंदर कौन कौन सा ऐसा नुक्स होता है। मज़ीद वीडियो शुरू करने से पहले प्लीज़ हमारा चैनल सब्सक्राइब करें, लाइक करें और आगे दोस्तों को शेयर करें। कमेंट्स में ज़रूर बताया करें हमारी वीडियो आपको कैसी लगी। दोस्तों, जैसा कि आप देख रहे हैं, इस टाइम हमारे पास एक 70 सीसी जो बाइक है वो खुली हुई है, उसका इंजन खुला हुआ है। दोस्तों, जब भी आप अगर इसका ये देख सकते हैं कि आप ये पिस्टन इस टाइम सीज़ हो चुका है, ये दोस्तों देख सकते हैं, ये इस टाइम इसके ऊपर निशान आए हुए हैं। दोस्तों, जब भी आप पिस्टन नया डलवाते हैं, जब भी आपके मोटर बाइक के अंदर आवाज़ शोर नहीं ख़त्म होता, क्योंकि जब पिस्टन इसका सीज़ हो जाता है, इसकी जो सिलेंडर की साइडें डाउन हो जाती हैं, जिसकी वजह से आपका मोटर बाइक टक टक की आवाज़ नहीं छोड़ता। दोस्तों, इसकी बाद आपको बताते हैं कि ये हमारे पास एक कैम है, चाइना बाग की हीरो की है। दोस्तों, इसके जो ये देख सकते हैं, कैम के अंदर अगर ये साइडें डाउन हो जाएं, जिसकी वजह से रैकर भी डाउन हो जाते हैं और कैम की जो साइडें हैं वो भी डाउन हो जाती हैं, जिसकी वजह से आपका मोटर बाइक टक टक की आवाज़ कर सकता है। दोस्तों, ये जिस तरह के आपको बताते हैं, ये इस टाइम हमारे पास रैकर हैं, ये देख सकते हैं, ये इस टाइम अंदर से काफ़ी डाउन हो चुके हैं। जो इसके ऊपर चलते हैं, ये बहुत ज़्यादा आवाज़ देते हैं, टक टक की आवाज़ आती है, जिसकी वजह से आपका मोटर बाइक की शोर भी बहुत ज़्यादा होगा और टैपर्ड भी इसके बार बार लूज़ हो जाएंगे। दोस्तों, ये हमारे पास इस टाइम हेड पड़ा हुआ है, इसके अंदर अभी आपको वाल दिखाते हैं। दोस्तों, अगर इसके अंदर हेड के अंदर अगर आपके वाल इस तरह ढीले हैं या उससे गाड़ी का प्रेशर नहीं बनेगा और आपकी गाड़ी टक टक की आवाज़ करेगी और स्टार्टिंग प्रॉब्लम भी होगी। दोस्तों, ये जिस तरह के आपको बताया, पहले आपको पिस्टन का बताया, ये कैम है इसके, ये दोस्तों रैकर हैं। ये जो इंजन के अंदर पार्ट्स होते हैं, इनके अंदर कोई भी चीज़ अगर हल्की सी भी कमज़ोर हो जाए, फिर आपका मोटर बाइक इंजन के अंदर से शोर नहीं ख़त्म करेगा। जब तक आप इन चीज़ों को सेट कराएंगे, तब जाके आपकी मोटर बाइक की चीज़ें सेट हो जाएंगी। दोस्तों, मैं जिस तरह कि आपको बता रहा था, जब इसके अंदर हेड के अंदर जिस तरह दोस्तों देख सकते हैं, इसके अंदर गैड हैं, ये वाल इसके अंदर लूज़ हो जाते हैं, जिसकी वजह से आपकी मोटर बाइक प्रेशर भी सही नहीं बनाती और वालों की आवाज़ भी टक टक आना शुरू हो जाती है। दोस्तों, ये हमारे पास इस टाइम एक क्रैंक है, ये इस टाइम हमने जो खराद वाले से रिपेयरिंग कराई है। फ़िलहाल तो ये नई है, लेकिन इसकी आवाज़ आप अगर ख़ुद भी चेक करना चाहते हैं कि इसके अंदर कितनी आवाज़ है, आप इधर से इसको पकड़ के ये ऊपर इसके हाथ आहिस्ता आहिस्ता लगाएंगे तो आपको अंदाज़ा हो जाएगा, इसके अंदर से टक टक की आवाज़ शुरू हो जाएगी। दोस्तों, अगर जो क्रैंक ख़राब होती है, उसके ये बैरिंग लूज़ हो जाते हैं, इसके अंदर से जो रूलर होते हैं इसके अंदर, वो भी ख़राब हो जाते हैं दोस्तों, जिसकी वजह से आप मोटर बाइक को एक्सीलेटर देते हैं तो टक टक की आवाज़ शुरू कर देता है। दोस्तों, पिस्टन सीज़ होने की ज़्यादातर ये वजह होती है, इसके अंदर ये ऑयल पंप होता है। अगर ऑयल पंप के अंदर कचरा आ जाए, ये अपने एवरेज पूरी ऑयल की पिस्टन को नहीं देता, जिसकी वजह से ज़्यादातर वाल भी इसके हीट की वजह से ख़राब हो जाते हैं और पिस्टन की जो साइडें हैं वो भी ख़राब हो जाती हैं। सिर्फ ऑयल पंप अपना काम करना छोड़ देता है, जिसकी वजह से ऑयल ऊपर हेड सिलेंडर पे नहीं जाता और इसमें कचरा आ जाता है, ऑयल ऊपर सप्लाई नहीं होता, जिसकी वजह से पिस्टन और वाल ये चंद चीज़ें सीज़ भी हो जाती हैं हीट की वजह से और कोन राड भी ख़राब हो जाता है। दोस्तों, ये छोटी सी इन्फॉर्मेशन थी जो आपको देनी थी। ये छोटी छोटी चीज़ें होती हैं दोस्तों। ये मोटर बाइक अगर आपका सारी चीज़ें आप चेंज कराते हैं,
इंशाल्लाह आपको मोटर बाइक A1 हो जाएगा। अगर आप पिस्टन डलवा लेते हैं तब भी आप मोटर बाइक के अंदर टक टक की आवाज़ नहीं ख़त्म होती। अगर आप सिर्फ वाल डलवाते हैं तब भी आवाज़ ख़त्म नहीं होती। और दोस्तों और दोस्तों इस चीज़ का ज़रूर ख्याल रखें कि गाड़ी का जो आयल है वो टाइम पे चेंज कराएं। 1000 किलोमीटर जब भी आपकी गाड़ी का आयल पूरा हो जाए उसको चेंज करा दें। अगर गाड़ी के अंदर आयल कम चलेगा वो हीट हो जाएगी, जिसकी वजह से आपकी गाड़ी इन चीज़ों को सीज़ कर देगी। हीट की वजह से कोन राड भी ख़राब हो सकता है, ये चीज़ें सारी भी ख़राब हो सकती हैं। दोस्तों अगर हमारी वीडियो आपकी अच्छी लगी हो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और आगे दोस्तों को शेयर करें। इंशाल्लाह नेक्स्ट वीडियो में आपके पास जल्द हाज़िर होंगे। तब तक के लिए इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफिज़।